अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों एवं साथियों। दोस्तों ये वॉल्वो एक्सीवेटर साथ में 320 कमार्सो कंपनी का शावल काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों हैवी मशीनरी है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि लाइक शेयर ज़रूर करो और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।